तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं मंगाया था दिल्ली से कुछ आईसी। तो हम आईसी का पार्सल हम खोल लेते हैं और देखते हैं कि आईसी में जो आईसी हमने मंगाया था वो आईसी आई है कि नहीं। तो ठीक है गाइस, हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो ठीक है गाइस, उन्होंने तो अच्छा रैप करके भेजा था पार्सल को। तो ठीक है, देखते हैं आईसी को बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं कि आईसी हमारा ठीक आया है कि नहीं आया है, और मिला लेते हैं। जिसमें हमने आईसी मंगाया था चार्जिंग आईसी और आईओ आईसी। तो आईसी तो लगभग ठीक है, आईसी बहुत मंगानी थी लेकिन आईसी मिली नहीं, जो मिली वो मंगा लिया। तो ठीक है गाइस, ऐसे ही लैपटॉप रिपेयर के लिए हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय, टाटा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।